देखिए दोस्तों, पार्ट 2 वीडियो देवपहरी का। और यहाँ का नज़ारा आपको नहीं दिखा पाया था पहले वीडियो में। ये हमारे मित्र जी हैं और देखिए कितना खूबसूरत है और कितना खतरनाक भी है ये जगह। देखने में काफ़ी खूबसूरत। ठीक है दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।